नमस्कार साथियों, मैं वैद्य प्रदीप खोखर हसन से। आज हम आपको एक ऐसे पेशेंट से मिलवाते हैं जो लगभग कई दिन पहले हमारे यहाँ से दवाई लेकर गया था और क्या उसको दिक्कत थी, कितना उसको आराम लगा, वो आपको बताएंगे। राम राम जी। राम राम जी। क्या नाम है जी आपका? रामाचंद। तो आपको क्या दिक्कत थी? काफी दिनों से खांसी थी और बुखार था। अच्छा, आपको खांसी थी और बुखार था, तो अब आपको कुछ आराम है? हाँ, कुछ आराम है। आपने कहाँ कहाँ से दवाई ले ली थी इससे पहले? हाँ, कई जगह से ली थी, जैसे अंग्रेजी दवाई लेते थे उनसे कभी ठीक नहीं होता था, कभी ठीक हो जाता था, कभी नहीं। अच्छा, अब आपको खांसी में आराम है? हाँ, जैसे कुछ आराम है तो। आप लगभग 3-4 दिन की दवाई लेके गए थे और आपको कुछ आराम है यहाँ से? हाँ हाँ, आराम है। और क्या दिक्कत आपको इसके साथ? थोड़ा बुखार आता है, बुखार और खांसी होती है। पुराना टाइफाइड आपको? हाँ हाँ, बुखार भी पुराना टाइफाइड भी है। जो दर्शक हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं, आप उनको क्या कहना चाहोगे? हाँ, ये देसी जड़ी बूटियों से जो आराम होता है, ये बीमारी जड़ से कट जाती है। अंग्रेजी दवाइयों से इतना आराम नहीं होता, और तुरंत एक बात हो जाती है, ये नहीं फिर हो जाती है। और जो दवाई, ये अंग्रेजी दवाई ले, ये देसी दवाई लेना, इससे बीमारी बिल्कुल ठीक हो जाती है। धन्यवाद साथियों।